इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये इसका अडाप्टर प्लग इन है, ठीक है। ये अडाप्टर की लाइट ऑन है इसकी। जैसे ही ये बटन इसका पुश करते हैं, ठीक है, तो ये फ्रंट के ऊपर इसकी कोई भी लाइट वगैरह जो है ना वो ऑन नहीं हो रही, किसी किस्म की कोई स्विचिंग नहीं है इसकी। टोटली डेड जो है ना कंडीशन है इसकी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी दोस्तों, आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये डेल का लैपटॉप है, लैटिट्यूड E5540। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये इसका अडाप्टर प्लग इन है, ठीक है। ये अडाप्टर की लाइट ऑन है इसकी। जैसे ही ये बटन इसका पुश करते हैं, ठीक है, तो ये फ्रंट के ऊपर इसकी कोई भी लाइट वगैरह जो है ना वो ऑन नहीं हो रही, किसी किस्म की कोई स्विचिंग नहीं है इसकी। टोटली डेड जो है ना कंडीशन है इसकी, बिल्कुल ही जो है ना डेड कंडीशन है। किसी किस्म की कोई लाइट इसकी जो है ना वो ऑन नहीं है। तो ये चेक करते हैं आज कि इसको किसी एरिया में प्रॉब्लम है और कैसे इसका जो है ना हल होना है। तो बिस्मिल्लाह, सबसे पहले इसका जो है ना ये हम ओपन करेंगे। ये बैटरी ओपन कर लेंगे इसकी। बिस्मिल्लाह, ये बैटरी इसकी ओपन हो गई है, ठीक है। अभी इसके ये टोटल स्क्रू जो है ना, ये टोटल स्क्रू इसके ओपन कर लेंगे। स्क्रू ओपन करके तो इसका जो है ये बैक है, डी पैनल जिसे हम बोलते हैं, डी कवर, ये ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाह, ये डी कवर जो है ना अब ओपन करते हैं। बिस्मिल्लाह, ये डी कवर ओपन हो गया। ये चीज़ ये चेकिंग हुई है, पहले हार्ड और रैम दोनों निकाली हुई हैं इसके अंदर से। तो इसका अभी ये जितने भी स्क्रू लगे हुए हैं सब स्क्रू ओपन करके तो इसका बोर्ड जो है ना वो बाहर निकाल लेंगे पहले। बिस्मिल्लाह जी, इसके स्क्रू ओपन हो गए सारे। तो अब इसका ये फ्रंट से जो है ना फिटिंग ओपन करेंगे इसकी, और ये कीबोर्ड जो है ना वो ओपन करेंगे। पहले ये फिटिंग ओपन होगी इसकी। अब ये कीबोर्ड ओपन होगा इसका। अब ये फिटिंग ओपन कर लेंगे इसकी, और मदरबोर्ड जो है ना वो बाहर निकाल लेंगे। बिस्मिल्लाह जी, ये मदरबोर्ड बाहर आ गया इसका। तो अब इसकी सप्लाई चेक करते हैं, ठीक है। बिस्मिल्लाह जी, इसको ऑन करते हैं। अब ये अडाप्टर इसका प्लग इन किया है। ये चेक करें, ये लाइट इसकी जल रही है, ऑन हो गया। ये सीमोस इसका उतरा है बोर्ड से, तो फिर ये ऑन हुआ है। तो इसकी जो है ना वो मेरे ख्याल से कोई रीसेट का ही प्रॉब्लम था। वो सीमोस उतरा है तो फैक्ट्री रीसेट हुआ, उसकी वजह से ये डिस्प्ले जो है ना इसका जो ऑन नहीं था हो रहा वो ऑन हो गया। अब और चीज़ें चेक करेंगे, प्रोसेसर चेक करेंगे, इसका गर्म हो रहा है। हाँ, गर्म हो रहा है। अब इसकी डिस्प्ले वगैरह ले लेंगे स्क्रीन के साथ लगा के, ताकि फाइनल हो जाए ज़रा। बिस्मिल्लाह जी, ये किया है इसको पैक। ये इसका डिस्प्ले भी इसका आ गया। इसको अब जो है ना थोड़ा सा चेकिंग कर लेंगे, और चीज़ें इसकी सारी लगा के तो उसको एक दफ़ा ऑन ऑफ करके मुकम्मल पैक करके तो चेक कर लेंगे ज़रा। बिस्मिल्लाह जी, ये पैक कर दिए कंप्लीट। अब इसको ऑन करते हैं, ठीक है। बैटरी के ऊपर ही ऑन हो रहा है, ये ऑन हो गया, ठीक है। लाइट जल गई है इसकी। उधर इसका ये डिस्प्ले भी आ गया, ठीक है। तो बिल्कुल ओके है। ये आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।